रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर अफियत से होंगे। इस वीडियो में मैं आपको बार्किंग कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। बार्किंग कफ जिसे हम भौंकने की तरह कफ की भी कहते हैं, भौंकने की तरह की खांसी भी कहते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बार्किंग कफ क्या होता है, इसमें पेशेंट को कौन कौन से साइन और सिम्टम देखने को मिलते हैं और वो कौन सी रीजन होती है जिसकी वजह से इंसान को कुत्ते की तरह भौंकने वाली खांसी जो है ना उसका सिम्टम देखने को मिलता है। और लास्ट में मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जो कि पेशेंट को इस सिचुएशन से निकालने के लिए, इस खांसी से निजात दिलाने के लिए बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती हैं। ये तमाम इंफॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। मैं हूं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, अगर किसी की कोई क्वेरी है, अगर किसी ने कोई ट्रीटमेंट करवाना है तो वो नीचे मेरी ईमेल के ऊपर अपनी अलामत बताकर या फिर अपनी रिपोर्ट सेंड करके अपना ट्रीटमेंट करवा सकता है। बार्किंग कफ जिसे हम कुत्ते की तरह भौंकने वाली कफ भी कहते हैं, कुत्ते की तरह की खांसी भी कहते हैं। इस वीडियो में मैं सबसे पहले आपको कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा, उसके बाद मैं आपको बार्किंग कफ के बारे में बताऊंगा, उसके बाद मैं आपको इसकी रीजन के बारे में बताऊंगा, इसके कुछ अलामत के बारे में बताऊंगा और लास्ट में मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जो कि बार्किंग कफ से निजात दिलाने के लिए बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती हैं। इन दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको कफ के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। दोस्तों, कफ जिसे हम खांसी भी कहते हैं, ये एक साइन होता है। इन दोस्तों, ये एक डिजीज नहीं होती, ये एक साइन होता है दोस्तों, जो जिस्म के कुदरती दफाई निजाम का एक हिस्सा है। इन दोस्तों, ये एक ऐसा साइन है जो कि जिस्म के कुदरती दफाई निजाम का एक पार्ट होता है। दोस्तों, ये सांस की नाली से बलगम, जरासीम या फिर गैर जरूरी मवाद जैसे टॉक्सिन वगैरह को जिस्म से निकालने का एक अमल होता है। इन दोस्तों, जो कफ होता है ये एक साइन होता है, ये एक डिजीज नहीं होती। दोस्तों, इस कफ के जरिए हमारी जो सांस की नाली होती है इसके जरिए से बलगम, जरासीम या फिर गैर जरूरी मादे जिसे हम टॉक्सिन कहते हैं उसको जिस्म से निकालने का ये एक अमल होता है। दोस्तों, जो कफ होता है ये खुद एक डिजीज नहीं होती बल्कि ये मुख्तलिफ डिजीज की कुछ अलामत जो है ना वो हो सकती है। इन दोस्तों, इस कंडीशन को हम कफ कहते हैं। अब तो आपको बार्किंग कफ के बारे में बताता हूं। दोस्तों, बार्किंग कफ जिससे हम कुत्ते की तरह भौंकने वाली खांसी भी कहते हैं, जिसे हम गहरी खांसी भी कहते हैं। इन दोस्तों, ये एक ऐसी कफ है जिसकी आवाज जो है ना वो कुत्ते के भौंकने की जैसी होती है, ये इसीलिए इसका नाम जो है ना वो बार्किंग कफ है। तो ये जो कफ होती है, लेरिंग्स में इन्फ्लामेशन हो जाए या फिर किसी को ट्रैकिया में इन्फ्लामेशन हो जाए और उसकी इन्फ्लामेशन की वजह से ये सिचुएशन जो है ना पेशेंट को देखने को मिलती है। दोस्तों, ये ज्यादातर जो कफ होती है ये बच्चों में देखने को मिलती है और इसके बाद ये जो बड़े अफराद में भी ये सिचुएशन जो है ना वो देखने को मिल सकती है। इन दोस्तों, ये जो कफ होती है किसी वायरल इन्फेक्शन की वजह से जो है ना वो देखने को मिलती है। इसकी वजह से जो गले के ऊपरी हिस्से में जो इन्फ्लामेशन जो है ना वो पैदा हो जाती है, इसकी वजह से सांस लेने में एक दिक्कत जो है ना पेशेंट को देखने को मिलती है। तो इस कंडीशन को बार्किंग कफ कहते हैं। अब मैं दोस्तों आपको इसकी रीजन के बारे में बताता हूँ कि वो कौन कौन सी रीजन होती है जिसकी वजह से पेशेंट को एक बार्किंग कफ का सिम्टम जो है ना वो देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, इसमें सबसे पहली मोस्ट इंपोर्टेंट रीजन होती है वो होती है वायरल इन्फेक्शन, यानी किसी वायरल इन्फेक्शन की वजह से पेशेंट को बार्किंग कफ का सिम्टम जो है वो देखने को मिल सकता है। और इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट रीजन होती है वो होती है लेरिंजाइटिस। इन दोस्तों, लेरिंजाइटिस अगर किसी को आवाज वाले खाने में जो ना वो सोजश आ जाए हो जाए, जिससे आवाज जो है ना वो प्रोड्यूस होती है उसमें इन्फ्लेमेशन हो जाए, उसकी वजह से पेशेंट को ये सिम्टम जो है ना वो देखने को मिल सकता है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट रीजन होती है वो होती है ट्रैकिया। इन दोस्तों, अगर किसी को सांस की नाली में इन्फ्लामेशन हो जाए तो उसकी वजह से पेशेंट को ये सिम्टम जो है वो देखने को मिल सकता है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट रीजन होती है वो होती है किसी एलर्जन के कांटेक्ट में आने की वजह से या फिर किसी ठंडी हवा के जद में आने की वजह से पेशेंट को ये सिचुएशन जो है ना वो देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दोस्तों टॉन्सिलाइटिस में, गले की सूजन में भी ये पेशेंट को ये सिचुएशन जो है ना वो देखने को मिल सकती है। तो ये चंद एक पेक्यूलियर रीजन थी जिसकी वजह से पेशेंट को बार्किंग कफ का सिम्टम जो है ना वो देखने को मिल सकता है। तो अब मैं दोस्तों आपको इसकी कुछ अलामत के बारे में बताता हूँ कि वो कौन कौन सी अलामत होती है जो कि बार्किंग कफ में पेशेंट को देखने को मिल सकती है। तो सबसे पहले दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट अलामत होती है वो होती है खांसी की जो आवाज होती है, जो कफ का साउंड होता है वो
कुत्ते के भौंकने की तरह जो है ना वो देखने को मिल सकता है, उसकी आवाज जो है ना वो कुत्ते की तरह जो है ना वो हो सकती है, और इसके साथ गले में खराश और सूजन जो है ना वो देखने को मिल सकती है, और इसके साथ आवाज जो है ना वो बैठ जाती है और उसमें एक भारीपन जो है ना वो देखने को मिल सकता है, और इसके साथ सांस लेते वक्त भी पेशेंट को एक आवाज का सिम्टम जो है ना वो देखने को मिल सकता है, और इसके साथ पेशेंट को फीवर या फिर एक फ्लू का सिम्टम जो है ना वो भी देखने को मिल सकता है, और उसके बाद पेशेंट को रात के वक्त जो है ना वो खांसी बढ़ जाती है। तो इस तरह के सिम्टम पेशेंट को देखने को मिल सकते हैं। तो अब मैं दोस्तों आपको इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन बताता हूँ जो कि बहुत अच्छी तरीके से बार्किंग कफ से पेशेंट को निकालने के लिए अपना रोल प्ले करती है। तो ऐसे केस में सबसे पहली मोस्ट इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा करती है वो है कास्टिकम। दोस्तों कास्टिकम बार्किंग कफ की बहुत ही अहम मेडिसिन है। ये ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब किसी इंसान को बार्किंग कफ हो और उसके साथ पेशेंट को यूरिन निकलने की अलामत देखने को मिलती हो, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन कास्टिकम बहुत अच्छा वर्क करती है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है फास्फोरस। दोस्तों फास्फोरस ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जिसमें पेशेंट को बार्किंग कफ हो और उसके साथ चेस्ट में एक बहुत जो ना मूव रूम होता हो, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन फास्फोरस बहुत अच्छा वर्क करती है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है बार्किंग कफ के केस में, वो होती है रियोमैक्स। दोस्तों रियोमैक्स ऐसे केस में बहुत ही अच्छा वर्क करती है जब किसी इंसान को बार्किंग कफ हो और इसके साथ पेशेंट के बाएं लंग्स में एक सुइयां चुभने जैसा एहसास हो, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन रियोमैक्स बहुत अच्छा वर्क करती है। दोस्तों इसके अलावा भी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि एज पर सिम्टम एज पर डायग्नोज के बाद रिकमेंड की जाती है जो कि बार्किंग कफ के केस में पेशेंट को बहुत ही अच्छी तरीके से क्योर अप करती हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।